ऐसे फल और सब्जी जो खुद बताते हैं कि मैं किस चीज के लिए फायदेमंद हूँ। पार्ट 4। नंबर 1, कॉर्न यानी मक्का। तुमने देखा ही होगा मक्का के ऊपर जो लंबे लंबे रेशे होते हैं बिल्कुल हमारे बालों जैसे लगते हैं और इनका हमारे बालों की तरह लगना कुदरत का एक इशारा है कि मक्का हमारे बालों के लिए फायदेमंद है। मक्का में बायोटीन होता है जो बालों की ग्रोथ को बढ़ाने में मदद करता है और बालों को झड़ने से रोकता है। इसके अलावा मक्का में विटामिन ई, ओमेगा 3 और प्रोटीन भरपूर मात्रा में होता है जिससे बाल मजबूत होते हैं। और मक्का के रेशों को उबालकर उस पानी को ठंडा करके सिर में लगाने से स्कैल्प की सूजन और डैंड्रफ खत्म हो जाती है और बालों की जड़ें मजबूत होती हैं। नंबर 2, केला। अगर तुम इसकी बनावट पे गौर करो तो इसका आकार मुस्कुराते हुए होंठों जैसा होता है और ये हमारी मुस्कुराहट के लिए होता भी बहुत फायदेमंद है। दरअसल केले में ट्रिप्टोफैन एमिनो एसिड भरपूर मात्रा में होते हैं जो शरीर में जाने के बाद सेरोटोनिन हार्मोन में बदलकर मूड अच्छा करते हैं।